पीर नकी शाह काज़मी। औरत उम्मीद पर जिंदा रहती है, लेकिन जब उम्मीद टूटे तो दिल भी टूट जाता है। शौहर की लापरवाही, इज्जत की कमी और तन्हाई। रूहानी इल्म औरत की उम्मीद वापस ला सकता है। नूरी अमलियात से शौहर की सोच बदली जा सकती है। बार बार नाकामी, बंद रास्ते, बेसुकूनी रूहानी कुव्वतों के जरिए हर मसले का फौरी हल आज ही राब्ता करें। मोहब्बत और तवज्जो दोबारा हासिल हो सकती है। मनपसंद शादी हो या घरेलू मसाइल, हर मसला हल हो सकता है बाइज्जत और महफूज तरीके से। अगर आप भी उम्मीद वापस चाहती हैं तो दुरुस्त जगह आएं। एतमाद करें पीर नकी शाह काज़मी पर। मोबाइल नंबर 032329400631।